खूबसूरत अच्छे से डेकोरेट किया हुआ और साफ सुथरा घर प्यारा तो लगता ही है, लेकिन उसमें अगर हंसी भी गूंज रही हो तो उसकी खूबसूरती को चार चांद लग जाते हैं। अच्छा, मुझे इंपीरियल होम्स की तरफ से कुछ घर को डेकोरेट करने की नहीं बट ब्लैंकेट्स और कुछ चीज़ें रिसीव हुई थी, लेकिन आप इनके पेज से और भी चीज़ें ले सकते हैं जो कि मॉडर्न घरों में और लेटेस्ट जो घर बन रहे हैं उनके लिए बहुत ही अच्छी रहती हैं। और अब वो वाले ज़माने नहीं रहे कि वॉल के सेंटर में एक बड़ी सी वॉल क्लॉक और उसके राइट और लेफ्ट साइड पर एक एक पेंटिंग लगा के कोने में हम एक बेल लगा देते थे तो बस ये कमरा जो है डेकोरेट हो गया। आजकल बहुत ही सिंपल और बहुत ही खूबसूरत यूनिक और अच्छे से कमरा डेकोरेट कर सकते हैं आप।